एक दिन एक तोता अपने पुराने पेड़ से उड़कर बहुत दूर चला गया। वह उड़ता उड़ता रेगिस्तान पहुंच गया। वहां ना पानी था ना पेड़, बस रेत ही रेत। तोते ने सोचा अब कहाँ रहूं। फिर उसे एक पुराना बोर बरगद जैसा पेड़ मिला जो आधा सूखा हुआ था। तोते ने उसी पेड़ के ऊपर अपना घर बना लिया। वह बोला अब ये मेरा महल है। कुछ दिनों बाद रेत का तूफान आया। उसका घर उड़ने लगा। तोता डर गया, बोला अरे नहीं मेरा घर। लेकिन जब तूफान रुका उसका घर जमीन पर गिरा था और अजीब बात यह हुई कि रेत से ढककर वो घर अब एक रेत का किला बन गया। तोता बोला वाह अब तो मेरा बंगला बन गया। फिर उसने कहा अगर तुम्हें मेरा घर पसंद आया तो लाइक करो, नहीं किया तो मैं फिर से उड़ जाऊंगा। रेलवे स्टेशन के पास एक छोटा तोता रहता था। वह हमेशा एक पुराने शेड की छत पर बैठता था। वहां से उसे ट्रेनें दिखती, लोग दिखते और बारिश भी। एक दिन बहुत गर्मी थी। तोता सोचने लगा काश बारिश हो जाए तो मजा आ जाए। शाम को बादल आए और तेज बारिश शुरू हो गई। तोता बहुत खुश हुआ, पंख फैलाकर नाचने लगा। लेकिन कुछ देर में पानी इतना गिरा कि उसका घोंसला भीग गया। अब वो कांप रहा था और बोला हे भगवान, मैंने बारिश मांगी थी, बाढ़ नहीं। जब बारिश रुकी तो उसके पंखों पर सूरज की किरणें पड़ी और वो इंद्रधनुष जैसा दिखने लगा। तोता बोला अब मैं दुनिया का सबसे रंगीन पक्षी हूँ। फिर कैमरे की ओर देखकर बोला अगर तुम्हें मेरी बारिश वाली स्टाइल पसंद आई तो लाइक करो। रेलवे स्टेशन के पास एक छोटा सा गांव था। वहां एक गरीब किसान रहता था जिसके पास न खेत था न पैसे। वह रोज स्टेशन पर काम करता और बचा हुआ दाना लेकर घर जाता। एक दिन उसने देखा एक बड़ा सा कबूतर उसके पास बैठा है। किसान बोला अरे भाई तू भी भूखा लगता है। उसने अपना थोड़ा सा दाना कबूतर को दे दिया। कबूतर मुस्कुराया और बोला तू अच्छा इंसान है, मैं तेरी मदद करूंगा। अगले दिन किसान उठा तो देखा उसके आंगन में एक सेब का छोटा पौधा उगाया। किसान हैरान। उसने रोज उसे पानी दिया, देखभाल की। कुछ महीनों में वो पेड़ बड़ा हो गया और उस पर लाल लाल सेब लग गए। कबूतर रोज आता और पेड़ के नीचे बैठता। किसान बोला तेरी वजह से मेरा घर भर गया। कबूतर हंसकर बोला अब तेरे पास ट्रैक्टर भी होगा। अगले ही दिन सुबह किसान ने देखा एक पुराना ट्रैक्टर उसके घर के बाहर खड़ा था और कबूतर उसके ऊपर बैठा था। कबूतर बोला चल अब खेत जोतें। दोनों ने मिलकर पेड़ से गिरे सेब के बीज खेत में बो दिए और कुछ ही महीनों में पूरा खेत सेब के पेड़ों से भर गया। किसान अब अमीर हो गया पर उसने कबूतर को कभी नहीं भुलाया। वह रोज पेड़ के नीचे दाना रखता और कहता जिसने मुझे उड़ना सिखाया वो तो तू ही है मेरे दोस्त। और कबूतर मुस्कुराकर ऊपर उड़ गया सूरज की रोशनी में सुनहरी चमक के साथ।